أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين حبيب الله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما بقية الله في الأرضين قال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم بل نريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ایک بار پھر اہل بیت طاہر علیہ السلام کے حضور درود بھیجیں محمد وعلی محمد اللہ آغاز ہوا اور کل ہم نے سورہ عنکبوت کی چند آیات سے اس سلسلے کو شروع کیا ہے. اس سے پہلے کہ ہم سورہ عنکبوت کی باقی آیات کی طرف جائیں, چند مطالب جو کل آپ کی خدمت میں عرض ہوئے تھے آج اسی کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے اس پہ گفتگو کرتے ہیں. کل آپ کی خدمت میں بنیادی طور پہ عرض ہوا تھا کہ ماہ مبارک رمضان ایک ایسا مہینہ ہے کہ جو خدا تعالیٰ نے ہمیں آپ کو عطا کرنے کے لیے نصیب کیا. اب یہ کہ اس کی طرف سے تو برکتیں ہیں, جیسا کہ مثلا سورج چمک رہا ہوتا ہے اور سورج کی گرمی, سورج کی حرارت, سورج کی جتنے بھی منفیتیں ہیں وہ سب دنیا تک پہنچ رہی ہوتی ہیں, قوم اس سے کیا فائدہ اٹھائے گا؟ اور اگر خدا کا قانون یہ ہے کہ فرماتا ہے ان شکر تو لازی کرنا کو بلا ان کفر تو بلا شدید, اگر شکر نعمت پہ زیادہ ہوگے تو میں نعمت میں اضافہ کروں گا, کفران نعمت کرو گے تو میرا عذاب شدید ہے. تو پھر ہمیں یقیناً سوچنا ہوگا کہ ماہ مبارک رمضان اتنی بڑی نعمت ہے پروردگار عالم کی, شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, اور خدا تعالیٰ نے اس کو اتنی عظمت سے دیکھا ہے. اور میں اور آپ ہر دعا ہم نماز کے بعد جو دعا پڑھتے ہیں عظمت ہو کرمت ہو شرفت ہو فضلت ہو, اس مہینے کی اتنی شرافت کرامت عظمت آپ اور میں بیان کرتے ہیں. کون سی نعمت ہے جس کو خدا تعالیٰ اس مہینے کے اندر اپنی سب سے بڑی نعمت تعلیم کرتا ہے؟ جس نعمت کا اگر ہم باعث رکھیں تو ہم نے شکر نعمت کیا, اور اگر خدا نہ کرے اس نعمت کو نہ دیکھ پائے تو پھر کفران نعمت ہوئی ہے. اور یہ جو آیات کریمہ خدا تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر دی ہیں, یہ آیات کریمہ صرف ایک اسٹیٹمنٹس نہیں ہیں, یہ قوانین ہیں. چونکہ میں کل بھی عرض کیا تھا کی خدمت میں کہ میں بیچ بیچ میں کچھ مفاہیم اضافہ کرتا رہتا ہوں, اس اعتبار سے یہ پوائنٹ ذہن میں آتا ہے کہ خدمت میں عرض کرتا ہوں. درود بھیجے گا محمد والے اللہ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہم اور آپ جب قرآن کریم کو پڑھ رہے ہوتے ہیں اور بہت کم ہم اس کا مطالعہ کر رہے ہوتے ہیں, ہم لوگ صرف تلاوت کر رہے ہوتے ہیں, پہلا کام تو یہ کریں کہ تلاوت سے نکل کر اس کا مطالعہ شروع کر دیجیے. اچھا, تلاوت اور مطالعہ میں فرق کیا ہے؟ ظاہر ہے تلاوت یہ ہے کہ آپ نے قرآن کریم کو کھولا اور جو آپ کے سامنے آیا یا جو آپ نے طے کیا تھا وہاں سے آپ نے عربی میں پڑھنا شروع کر دیا. کچھ سمجھ میں یہ آ رہا کہ قرآن کریم کا پیغام کیا ہے. قرآن کریم ظاہر عربی زبان میں نازل ہوا ہے, عربی زبان کی خود وسعت اتنی زیادہ ہے کہ اگر اس زبان میں نہ ہو تو نہیں معلوم پھر دنیا کی کوئی زبان قرآن کریم کو تحمل کر سکتی تھی یا نہیں کر سکتی تھی. لیکن اس کے باوجود ظاہر ہے مجھے اور آپ کو یا پاکستان ہندوستان کے معمولاً رہنے والوں کو جو اردو زبان بولنے والے ہیں ان کو عربی نہیں آتی ہے. تو اب دو راستے میں اگر آپ کے سامنے, یا تو میں اور آپ تلاوت کرتے چلے جائیں اور تلاوت کرنے کے بعد سفر کی جائے اپنے 20 منٹ آدھا گھنٹہ شاید ایک گھنٹہ تلاوت کی اور معاملہ ختم ہو گیا, اس کا بھی ثواب ملے گا. خدا نے کتاب کو دیکھنے کا بھی ثواب رکھا ہے, اس کو سننے کا بھی ثواب رکھا ہے, اس کو پڑھنے کا بھی ثواب رکھا ہے. لیکن جو اصل میں یہ کتاب ہے وہ دیکھنے سننے اور پڑھنے کے لیے نہیں ہے, اصل میں کتاب کتاب ہدایت ہے. ایک بنیادی سوال مجھے اور آپ کو کرنا ہوگا, ہم نے ہدایت کتنی دی اس کتاب سے؟ اور اس کے اوپر بہت سارے اور مفاہیم ہیں, صرف اشارتاً عرض کرتا چلوں, بعد میں کبھی موقع ملا تو اس کے اوپر بات کریں گے. یہ جو قبر میں سوال ہوتے ہیں ان کے جواب بھی ہمیں پتہ ہے تو پھر مشکل کیا ہے؟ قبر کے اندر جو سوال ہونے میں آپ کو پتہ ہے, پوچھا جائے گا تمہارا رب کون ہے, تمہارا نبی کون ہے, تمہاری کتاب کون سی ہے, تمہارا امام کون ہے, جا
जवाब क्या नहीं पता है, जवाब पता है तो कब्र की सवाल जवाब को मसला हल हो गया। राज क्या है, क्यों नहीं हुआ है, जबकि सवाल भी पता है जवाब भी पता है। सादा सी बात यह है कि ये जवाब हमें जबान से नहीं देने, ये जवाब हम इस वक्त अपने अमल से दे रहे हैं, वो हमारी जबान से निकलना है। और मिसाल के तौर पर अगर कब्र के अंदर सवाल होता है तुम्हारी किताब कौन सी है, वो रटा हुआ जवाब तो मैं कहूंगा कुरान करीम है, तो फिर मुश्किल क्या है दुनिया के अंदर। मुश्किल ये है कि वहां पर रटा हुआ काम नहीं आएगा, वहां पर जिसने जिंदगी में कुरान को अपनी किताब समझा हो उसकी जबान कह पाएगी कि कुरान मेरी किताब है। अच्छा, अब फिर जवाब, फिर कोई जवाब दे सकता है कि हम सब कुरान करीम को अपनी किताब कहते हैं, तो हमें देखना होता है किताब है क्या चीज। आया किताब दो जिल्दों के दरमियान मौजूद कागज के टुकड़े हैं, ये किताब है या किताब कुछ और है। तो हम बहुत सादा जबान में कहते हैं किताब हर फील्ड में हर शोबे में उसका रेफरेंस होता है जिसके जरिए से गाइडेंस ली जाती है। मिसाल के तौर पर आप किसी वकील के पास चले जाएं, आपके पास कोई केस है तो वो अपनी किताब में देखेगा कि इस केस के रेफरेंसेस क्या हैं, मसलन आईन की कौन सी शक्ल उसके ऊपर लगती है, तो वो जिस किताब से रुजू करता है उससे देखता है कि मसलन इस मैं किस कानून के तहत लेकर जाऊं, ये उसकी किताब बनती है। तो अगर मिसाल के तौर पर इनकम टैक्स का कोई मसला है तो इनकम टैक्स के अपने कोर्ट बने हुए हैं, उसके कानून बने हुए हैं, वहां से देखा जाता है कि उसके तहत इसका टैक्स कितना लगेगा। हमारी और आपकी किताब कुरान करीम उस वक्त बनेगी जब मैं और आप अपनी जिंदगी के हर मसले में कुरान करीम से पूछ रहे होंगे कि मुझे क्या करना चाहिए। अच्छा, हमने इस उनवान से कुरान करीम को कभी देखा ही नहीं। मैं पर सभी ने तस्करा ही अर्ज करता चलो, मसलन सवाल किया जाएगा तुम्हारा रब कौन है, हम कहेंगे अल्लाह रब है। सिर्फ ये जबान से निकलना काफी नहीं होगा, हमें ये देखना होगा हम जिंदगी में किसको रब मानते हैं। अब बहुत सारे लोग जिंदगी में अपनी जॉब को अपना रब समझते हैं, बहुत लोग अपने बिजनेसेस को अपना रब समझते हैं, और बहुत सादा सी मुश्किल जो हर बाहर जाने वाले के साथ आ जाती है वो ये कि हमें से बहुत सारे लोग जोग्राफिया को अपना रब समझने लगते हैं। शायद अगर किसी से कहा जाए तुम्हें यहाँ से रिपोर्ट किया जा रहा है ना, नऊज़ुबिल्लाह ताला, चेहरे का रंग उड़ जाएगा, उसको लगेगा जैसे मैं तो मारा गया। उससे कोई पूछे भाई क्या हो गया तो वो कह रहा है भाई पाकिस्तान का भरोसा नहीं, वहां पर रोजे रोजगार का क्या होगा। अभी इससे कोई पूछे तुम्हारा रब खुदा था या ये जोग्राफिया था, रब तो यहाँ पर है। मैं सवाल आपका सेशन आखिर में रखूंगा वरना बात का तसलसल टूट जाएगा। दुरूद भेजिएगा मोहम्मद। तो ये सवाल जवाब का सिलसिला बड़ा अच्छे तरीके से हो सकता है। इसमें ये होता है कि आपके बाद सवाल ऐसे होते हैं जो सबके काम आने होते हैं, उसमें अच्छा ये है कि वो आप कागज के ऊपर लिख दीजिए, हम उसको बाकायदा तरीके से पढ़कर जवाब दे पाएंगे। अच्छा, हम बोलने की कोई उनके ने पूछे भाई बीच में बोलने की इजाजत क्यों नहीं देते, इसलिए देते कि वो कंटिन्यूटी उसकी खराब हो जाती है, उसका तसलसल जब वो टूट जाता है फिर बाद दो आदमी से इशारा करना चाहते हैं तो फिर मुश्किल बनती है। इस खाते में हमने कागज का तरीका का रखा, इसके पीछे और भी राज हैं लेकिन उनको हम बयान नहीं कर रहे। एक राज ये है, दुरूद भेजेंगे मोहम्मद। तो कब्र में सवाल होगा कि तुम्हारा रब कौन है, मैं कहूंगा अल्लाह, लेकिन मसला सिर्फ कहना नहीं है, मुझे अपनी जिंदगी में साबित करना है कि मैं खुदा को अपना रब मानता हूँ। अगर ये साबित कर गया तो कब्र में मेरी जबान से निकल जाएगा कि रब खुदा है। इसी तरीके से किताब का मामला है कि अगर मैं खुदा ने उतार के हुजूर ये कहना चाहता हूँ कि ऐ खुदा तेरी किताब मेरी किताब थी, तो उसका मसला ये है कि पहले किताब मेरे लिए रेफरेंस बनी हो तो मेरी किताब बनी हो। अच्छा, अब हम लोग सिर्फ अरबी में पढ़ रहे होते हैं, हमें पता ही नहीं चलता कि अल्लाह की किताब में लिखा क्या है। गारंटी से आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूँ, पहले मैं इसके सर्वे बहुत करता था छोटे मोटे सर्वे टाइप के, लेकिन अब करना छोड़ दिया है।
अगर मैं किसी भी मजलिस महफिल के अंदर बैठ कर लोगों से पूछूं कि नहजुल बलागा के 240 के करीब खुतबों में से कितने पढ़े हैं, तो अक्सर में 10 भी नहीं पढ़े होते, सुने होते हैं। कोई कह देता है मैंने ये सुना है, मैंने वो सुना, सुनना अलहदा मसला है, पढ़े कितने हैं, पढ़े नहीं होते। इसी तरीके से अगर मैं पूछू ना कि कुरान करीम एक दफा पढ़ा है, तो हकीकत यह है कि बेतहाशा मुसलमान ऐसे हैं जिन्होंने अपनी जिंदगी में एक दफा भी कुरान करीम नहीं पढ़ा, एक दफा पूरा पढ़ लिया नहीं पढ़ा। बगल हमारे एक जानने वाले होते थे, बहुत सीनियर प्रोफेसर हैं, तो वो बड़े माशाल्लाह अच्छे, उनका एकेडमिक काम बहुत ज्यादा है, खासकर उनका एक काम, उन्होंने डिक्शनरी लिखी थी फारसी से उर्दू और इंग्लिश में, बहुत अच्छा काम था उनका। तो कहने लगे कि एक दफा मैं पेशावर में किसी यूनिवर्सिटी के अंदर लेक्चर दे रहा था, और वो लेक्चर बड़ा अच्छा गया, लोगों ने बड़ी तालियां बजाई, बड़ी तारीफ की उन्होंने। तो वो कहने कि मैं जब आया तो रेस्टोरेंट से नीचे आया तो लोगों ने बहुत तारीफों में आके हाथ पाथ मिलाया। उनमें से एक आदमी आया और उसने कहा कि फलानी तुमने ये आर्टिकल लिखने के लिए कितनी किताबें पढ़ी होंगी आप? तो उन्होंने कहा कि मैंने पता नहीं क्या ऐसे कि 50 या 55 किताबों के जो मैंने रेफरेंस दिए हैं, और मैंने जो पढ़ी है वो बहुत ज़्यादा पढ़ी है। तो उसने कहा कि अरे अरे कि सब कुछ पढ़ ली, अल्लाह की किताब पढ़ी आज तक? तो कहने की मुझे बड़ी शर्मिंदगी हुई कि उसने बिल्कुल सही कहा कि भाई न्यूज़पेपर पढ़ लिए, मैगजीन्स पढ़ लिए, रिपोर्ट्स पढ़ ली, स्टैटिस्टिक्स पढ़ लिए, सब कुछ पढ़ लिए, नॉवेल वगैरह कहानियों को तो छोड़ ही दूंगी। कोई पूछे भाई अल्लाह की किताब पढ़ी है? बदकिस्मती से नहीं पढ़ी। अच्छा, जब किसी ने अल्लाह की किताब एक दफा भी पूरी ना पढ़ी हो तो कब्र में उसकी जबान से कैसे निकलेगा अल्लाह की किताब मेरी किताब थी? अब यहाँ पे दो चीजें हैं। एक मसला तो ये है, मैं इससे पहले कि ये बात कहूँ एक और बात की क्लियर करता चलूँ, हमारा कोई हदफ खिताबत करना होता ही नहीं है, क्योंकि हमें खिताबत आती ही नहीं है, ये हमने सीखी ही नहीं कभी। जो पूरा हदफ है वो ये कि भाई आप लोग दीन लेने के लिए यहाँ बैठे हैं, मुझे दीन देना है बस। और एक और बात मुझे बहुत अच्छी लगती है, आयतुल्लाह खुमैनी की चेहल हदीस के अंदर उन्होंने लिखी थी, उन्होंने लिखा था कि अखलाक सिखाने वाला, दीन सिखाने वाला नुस्खे ना दे दवाई खिला दे। नुस्खे ना दे कि हम लोग नुस्खे लिख लिख के लंबे लंबे बना बना के पकड़ाते हैं, आप ये कर लो, आप ये कर लो, करना कराना किसी ने ना हो, नहीं, नुस्खे ना दे दवाई खिला दे। अच्छा, अब हमारा काम ये है कि जो असल काम है वो ये है कि भाई आपके आपके सामने लोग बैठे हैं जो दीन लेने आए हैं, इनको दीन दो, और ऐसे दो कि दीन तक ये पहुंच जाए। ऐसा ना हो कि हम उनसे कहें कि आप लोग दीन लेना चाहते हैं तो मिडिल पे चले जाइएगा, वहां दीन रखा है, नहीं नहीं, इन बात की बातें नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल टू द पॉइंट, लोगों के हाथ में दीन जाए, लोग दीन पर अमल करें, उसके बाद दीन का असर जाहिर होगा। तो हमें बहुत बहुत एहतियात से काम करना होता है कि हम जो सुनने वाले उनको दीन दे सकें। तो अब कोई हदफ हिदाबत नहीं है, कोई हदफ कुछ नहीं है, सिर्फ एक हदफ है आपको दीन मिल जाए, जिसके लिए आप यहाँ बैठे। अच्छा, अब दीन मिलेगा कैसे? अगर आप ये तवक्को कर रहे हैं कि मैं 40 मिनट बोलूंगा, आप एक महीना सुनेंगे, अगर एक महीना होता तब भी मैं गारंटी से कह रहा हूं कि ऐसे दीन नहीं मिल रहा। कब मिलना था? जब आपने खुद कोशिश कर ली थी, सिर्फ उस सूरत में। अच्छा, मैं आपको किसी तवाहों के अंदर अगर रख छोड़ूं, किसी शुभे में रखूं, किसी ख्वाबो ख्याल में रखूं, ये सब गलत बात है। आपको ख्वाबो ख्याल में नहीं रहना चाहिए, आपको शुभों में नहीं रहना चाहिए, आपको तवाहुमात में नहीं रहना चाहिए, आपको प्रैक्टिकल लाइफ में इस्लाम रहना चाहिए। अब आपके सामने प्रैक्टिकल प्रॉब्लम है, वो क्या है? वो ये कि आप मुसलमान हैं और आपने कुरान नहीं पढ़ा है, ये प्रैक्टिकल इशू है। इसका सोल्यूशन क्या है? इसका सोल्यूशन ये है कि आज से कुरान करीम पढ़ना शुरू कर दिया भाई, अब तक नहीं हुआ ना, और खुदा ना करे नऊज़ु बिल्लाह अगर इसी हालत में मर गए, कल अल्लाह के सामने खड़े होंगे, वो कहेगा मैंने कुरान करीम भेजा ना, अपने अंबिया की कुर्बानियां दे देकर, सैयदुल मुरसलीन की कुर्बानी देकर तुम्हें कुरान करीम दिया, इसके दिफा में अहले बैत अतहर अलैहिस्सलाम को कुर्बानियां दी, इनकी आयात को बयान करने के सत्ते में इतने लोगों ने अपनी जानें दी, तुमने कुरान पढ़ा या नहीं पढ़ा? और मैं जवाब में कहूँ ना, औज़ु बिल्लाह तआला, खुदा मेरे पास वक्त नहीं था।
और वो यकीनन जवाब में कहेगा कि बेतहाशा वक्त था, ये नाइंसाफी है कि वो क्या वक्त था। बस ऐसा नहीं होता, सादा सा एक काम कर लीजिए, आज से आप अपनी जिंदगी में तब्दीली लाने की खातिर कुछ अहद कर सकते हैं। मैं हमेशा कोशिश कर रहा होता हूँ लोगों से कुछ वादे लेके उठने। हम लोगों ने टीचिंग बहुत की है, स्कूल से लेके कॉलेज, कॉलेज से यूनिवर्सिटी तक टीचिंग कर करके होमवर्क देने की आदत पड़ गई, असाइनमेंट देते रहते हैं, भाई ये काम करके ले आओ, वो काम करके ले आओ। अब इसको आदत, आदत को पूरा करने के लिए यहाँ पर भी कुछ देता रहता हूँ, तो उस आदत को पूरा करने के लिए, और असल ये कि ज़ाहिर है आप कुरान करीम पढ़ें, अपने अंदर एक वादा कर लीजिए, वो ये कि हर रोज जिंदगी में ना हुआ तो 5 आयते हैं जरूर पढ़ेंगे। कोई बड़ा काम नहीं, 5 मिनट का भी काम नहीं होगा, 5 आयतें कम अज कम। अगर मैं कहीं और होता तो 25 से कम बात ना करता, 25 से कम बात ना करता। लेकिन किसी भी जगह पर किसी काम को शुरू करवाने के लिए लीस्ट पॉसिबल से शुरू करना होगा, तो हम 5 से शुरू कर रहे हैं। अच्छा, हमारे पास रिवायत मौजूद है कम अज कम 25 के ऊपर, कम अज कम 25 पे रिवायत मौजूद है हमारे पास, लेकिन हम ये कह सकते हैं। अच्छा, अभी कोई ये कहे भाई ये तो बहुत हल्की बात हो गई, रोजाना 5 आयतें, अगर अपने आप से पूछेगा जिंदगी के कितने दिन गुजरे होंगे जब कुरान खोला ही नहीं होगा, इससे मुझे और आपको बाहर निकलना होगा। हमारी जिंदगी में कोई दिन ऐसा ना आए कि जब हमने कुरान पर तमस्सुक ना किया हो, हमारी जिंदगी में नहीं आना चाहिए। बस ऐजान मुहतरम, इंशाअल्लाह इस वादे के साथ जिंदगी के हर रोज हर दिन कम अज कम कुरान करीम खोल कर 5 आयतों का मुताला करेंगे, इस बात को रसूल के लिए दुरूद भेजेगा मोहम्मद वाला। अच्छा, अब जब आप कुरान करीम पढ़ना शुरू करें, एक तो मैंने अर्ज किया तिलावत के साथ मुताला कीजिए, तर्जुमा देखिए तर्जुमे में क्या लिखा हुआ। अब यहाँ पर एक बहुत बड़ी हकीकत है कुरान करीम के मुताले के हवाले से, वो ये है कि हम कहते तो हैं कि हमें किताब खुदा पे यकीन है, ज़ाहिर है इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून, इसमें कोई तब्दीली मुमकिन नहीं। हम ये जानते हैं कि ये असदुस सादिकीन है, इसमें कोई तर्दीद मुमकिन नहीं है, लेकिन पता नहीं क्यों हमें यकीन नहीं है कि ये आयात हुक्म नहीं है, सिर्फ कवानीन भी है। हुक्म और कानून में फर्क क्या होता है? हुक्म और कानून में फर्क ये होता है कि हुक्म टूटने पर सिर्फ सजा मिलती है और पीछे कुछ नहीं है। मिसाल के तौर पर आपने साहब ट्रैफिक का एक सिग्नल तोड़ दिया, यहाँ बहुत सारे इम्कान आते हैं। एक इम्कान ये है कि आप सिग्नल तोड़े, पता ही ना चले किसी को कि आपने सिग्नल तोड़ा, मुमकिन है। ये मुमकिन है कि आप सिग्नल तोड़े, आपको जुर्माना हो और फाइन के अलावा कुछ ना हो, ठीक है, एक्सीडेंट नहीं हुआ, सही है। और मुमकिन यह है कि आप सिग्नल तोड़े, किसी को पता भी चले, एक फाइन भी हो और उसके साथ खुदा ना करे नाउज़ बिल्लाह एक्सीडेंट भी हो जाए, जो हो सकता है। अच्छा, अब सवाल यह है, ये जो सिग्नल तोड़ने का मसला था, मुमकिन है कि किसी को पता ना चले, मुमकिन है फाइन ना हो, मुमकिन है एक्सीडेंट ना हो, कुछ भी ना हो, अल्लाह के कानून भी ऐसे ही है। क्या अल्लाह के कानून भी ऐसे ही है? नहीं है। जो कानून तोड़ेंगे एक्सीडेंट 100% होगा, बचत का कोई इम्कान नहीं है। मामला सिर्फ लेन देन का नहीं है कि मैं फाइन भर दूंगा तो मामला हल होगा, नहीं, ये नहीं है। अगर हमारे खिलाफ ना होती कोई चीज तो खुदा कानून ही ना बनाता, उसे कौन से फाइन के पैसे कलेक्ट करने हैं, उसके जरिए म्युनिसिपैलिटी चलानी है, तो कोई मसला ही नहीं। उसने तो कानून बनाए ही हमारी मसलहत के लिए, और अगर कोई कानून गैर जरूरी होता तो वो बनाता ही नहीं, बनाता ही क्यों? तो जितना भी कुरान करीम के अंदर बयान हुआ हुआ है, ये सब कवानीन लिखे हुए हैं। अगर कोई इन कवानीन को समझ ले, दुनिया की नहीं मालूम कौन कौन सी ताकत है उसके पास आ जाएंगी। हम लोग इनको कवानीन नहीं समझते। मसलन फर्ज फरमाइए, अगर खुदा तआला ने लिखा है और कुरान करीम के अंदर है, कद अफलहा मन ज़क्काहा, वो कामयाब होगा जो नफ्स का तज़किया करेगा। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब है दुनिया में इसके अलावा जो करना है करते फिरो, कामयाबी नसीब नहीं होगी। अच्छा, हम इसे कानून समझते हैं, ऐसी ऐसी हरकतों पर जिसमें कोई तज़किया नफ्स नहीं है,
अनजानते थे और कहते हैं बड़ी कामयाबी हुई आशा हुई। ये कौन सी कामयाबी हुई? अल्लाह ने तो कहा था कामयाबी वो है जिसमें तज़किया नफ्स होगा। इस तरह इस किताब में कवानीन बेतहाशा है। अगर कोई सिर्फ इसके कवानीन को देखना शुरू कर दे, मैंने एक दफा एक काम किया था, कुरान करीम का मुताला करता था, एक दो पेपर साथ रखे हुए थे, अपनी सहूलत के लिए पेंसिल भी कुरान करीम में रखी हुई थी, ज़िप वाला कुरान करीम था उसके अंदर एक पेंसिल रख देता था। उस वक्त मेरी आंखें ठीक ठाक थी तो छोटा पढ़ना मुश्किल नहीं है, तो एक ज़िप वाला कुरान करीम रहता था उसमें एक पेंसिल रखी होती थी, जहां किसी कानून पर पहुंचता था उसको अंडरलाइन करके कागज पे लिख लेता था, फला सूरा फला आया ये कानून, कानून के लिए कोई ऐसी एक सिंबॉलिक चीज रख लेता था। मिसाल के तौर पर खुदा तआला ने फरमाया कि इस्तग़फिरु रब्बकुम सुम्मा तूबू इलैह युरसिलुस समा अलैकुम मिद्रारा युमदिदकुम बिअमवालिन वबनीन। फरमाता है अल्लाह के हुज़ूर इस्तग़फार करो, उसकी तरफ वापस आओ, आसमान को तुम्हारे लिए गर्दिश में ले आएगा, तुम्हें माल और औलाद से मदद देगा। सही। अब खुदा का कानून पता चल गया मुझे कि अगर मुझे खुदा की नुसरत चाहिए है, मदद चाहिए है अम्बाल और औलाद से, मुझे इस्तग़फार करनी चाहिए। अच्छा, इस पे यकीन हो गया? यही नहीं हो पा रहा, यही नहीं होता, हमें यकीन नहीं है इन बातों के ऊपर। मसलन बहुत सादा सी आयत करीमा बचपन से मैं सुनता हूँ, मेरी वालदा नौहे पढ़ती थी उसमें सुनता था, बचपन से सुनता हूँ, इन्नल्लाह मा अस्साबिरीन। यकीन है इस बार? तो सब्र क्यों नहीं करते? हकीकत यह है कि अगर कुरान करीम पे यकीन होता, इसके एक एक जुमले पे यकीन होता, हम लोगों की ताकतें कहीं से कहीं होती हैं। हमें कुरान करीम के अहकाम, हम इनको कानून समझते ही नहीं। यानी अजीब मुश्किल इस वक्त हमारे साथ ये है कि अगर मैं आपसे कहूँ ना कि एक आदमी पीएचडी है, पोस्ट पीएचडी है, उसने सेहत के लिए ये उसूल बयान किया है, आप उस पर ज्यादा तेजी से अमल करेंगे, और अगर मैं कहूँ कुरान करीम ने कहा है, नहीं मालूम अमल करेंगे नहीं करेंगे। हम मुसलमान ऐसे होते जा रहे हैं, अजीब अजीब मुश्किलात हो गई हैं। यानी मैं बातों पर देखता हूँ, अल्लाह के रसूल ने कोई मुस्तहब 1400 साल पहले दिया था, हम अमल नहीं करेंगे, बाद में कोई स्पेशलिस्ट हमसे कहेगा कि ये करो फिर कर लेंगे। अजीब, हमें दीन पे यकीन नहीं, छोटी छोटी बातों में दीन पे यकीन नहीं आता। अभी कल मैं दीन पढ़ रहा था, कल या परसों, कि उसमें लिखा था कि अगर इंसान जो चबाता है खाने को, अगर ज्यादा चबाए तो 12% कम खाएगा, 12% कम खाएगा, तो एक साल के अंदर भी अगर हिसाब करें तो उसके जिस्म का 12% वेट तो खुद ही कम हो जाएगा। अच्छा अच्छा, अब 1400 साल से अल्लाह ने नबी कह रहा है खाना चबा के खाओ, नहीं खाएंगे। और अगर जो मैंने अभी कहा ना ये साबित हो जाए तो हर आदमी कह गया यार थोड़ा चबा ही नहीं, क्या हरकत, वेट कम हो जाएगा। यह हमें मुश्किल है, दीन की खातिर नहीं करते, और फिर वही बात कोई और कहता है तो फिर कर लेते हैं। माशाल्लाह, हमें मुश्किल, अल्लाह हमें दीन पर अमल करने की सआदत देते हैं इंशाल्लाह। दुरूद भेजे मोहम्मद वाले। अब देखिए इन इन आयात में कानून कहाँ पर है। अच्छा, मैं कोशिश करूंगा जो हम सूरह अनकबूत पढ़ रहे हैं, जहां किसी कानून पर पहुंचूंगा आपसे कहूंगा देखिए कानून लिखा हुआ, इससे आपको ये अंदाजा हो जाएगा कानून निकालते कैसे हैं कुरान करीम से। जो भी कानून निकाले उस कानून का अहमियत है, उस कानून का अहमियत है। मसलन इस्तग़फार के नतीजे में जो कुछ नसीब होना है उसको कुरान करीम में आप देख चुके हैं, उसके बाद सोचिए मुझे इस्तग़फार करना है या नहीं करना। फिर ये भी देखिए इस्तग़फार जो खुदा ने कहा है वो इस्तग़फार है कौन सी इस्तग़फार, असल इस्तग़फार क्या है, और वो जो हम कर रहे हैं वो उसमें क्या मुश्किल है फिर हमारे साथ, क्यों नहीं होता? अल्लाह के वादों में कभी तब्दीली नहीं आती, तो जो उसने दीन में वादे किए अगर पूरे ना हो खुदा ना करे नऊज़ु बिल्लाह, इसका सिर्फ एक मतलब है जिस तरह उसने चाहा था वो मैंने नहीं किया।
तो आपको चेक करना पड़ेगा। बस जो इस वक्त की अहम तरीन बात थी जो अब तक कही गई वो ये कि आप कुरान करीम से तमस्सुक फरमाइए, इन्नी तारिकुन फीकुम सफलैन किताब अल्लाह व इत्रती आल बैती, किताब करीम किताब खुदा से तमस्सुक करें। तमस्सुक का सादा तरीन रास्ता ये बयान किया गया, 5 आयतें पढ़ लीजिए, उसमें देखने की कोशिश कीजिए हकायक क्या बयान हुए, कवानीन क्या बयान हुए, उनके तहत अपनी जिंदगी को गुजारना शुरू कर दीजिए। अच्छा, एक लतीफ सा नुक्ता इजाफा करता चलो। फर्ज कीजिए आज के दिन आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कहा, कुरान करीम को खोला, 5 आयतों में से एक आयत आपको ऐसी नजर आ गई जिस पर आपको फौरन अमल कर लेना चाहिए, आपने अमल करना शुरू किया, हर हफ्ते हर चंद दिन पर एक आयत अमल की बढ़ाते रहे, आहिस्ता आहिस्ता क्या हो जाएगा, आहिस्ता आहिस्ता आप वो इंसान बन जाएंगे जो कुरान बनाना चाहता है। और ये करीम कुरान करीम क्या है, अब मैं एक मजाज ताबीर इस्तेमाल कर रहा हूँ, सही मजाज ताबीर, हकीकत ताबीर नहीं है, मजाज ताबीर है। कुरान करीम वो नक्शा है उस इंसान का जो खुदा बनाना चाहता है। कुरान करीम नक्शा है उस इंसान का जो खुदा बनाना चाहता है। अगर एक एक आयत पर अमल करते रहे तो हम आहिस्ता आहिस्ता वो इंसान बनना शुरू हो जाएंगे जो खुदा बनाना चाहता है। उसी हिसाब से ताकतें भी देगा। अगर वो कहता है वस्सखरा लकुम मा फिस समावाति वल अर्ज़, जो कुछ जमीन और आसमान में सब तुम्हारे लिए तस्खीर किया है, और मैं देखता हूँ मेरे लिए तस्खीर नहीं हुआ है, तो उसकी सिर्फ एक वजह है, मैं वो नहीं हूँ जो कुरान बनाना चाहता था। और अगर मैं वो बन गया जो कुरान बनाना चाहता था तो सखरा लकुम मा फिस समावाति वल अर्ज़, जो कुछ जमीन और आसमान में तुम्हारे लिए। एक आयत पर भी अगर अमल करना शुरू कर देंगे आप अपनी जिंदगी में सब्सटेंशियल डिफरेंस देखेंगे, क्या भाई वाकई में फर्क पड़ता है। अल्लाह इंशाअल्लाह अमल की सआदत नसीब फरमाए। दुरूद भेजेगा मोहम्मद वाले मोहम्मद चलिए मैं पहले अर्ज करता चलूँ, कानून और हुक्म में फर्क था वो मैंने ट्रैफिक की जो मिसाल थी उससे बताने की कोशिश की। हम लोग जो कुछ भी देते हैं वो हुक्म देते हैं, शायद हमारी मसलहत उसमें खतरे में पड़े, शायद मसलहत खतरे में ना पड़े। मसलन मैंने अर्ज किया अगर मैंने सिग्नल तोड़ा 100% है कि एक्सीडेंट होगा, नहीं, दसियों दफा हम लोग सिग्नल तोड़ चुके हैं पाकिस्तान में माजरत के साथ, लेकिन कभी एक्सीडेंट नहीं हुआ है, अल्लाह का शुक्र है। अलबत्ता गलती है, अगर कानून बना तो ख्याल करना चाहिए, लेकिन यहाँ पर भी ऐसे ही होता होगा कि हमेशा सिग्नल तोड़ने पर एक्सीडेंट हुआ है, हमेशा तो नहीं होता है, ठीक है, लेकिन क्या अल्लाह के कवानीन में भी ऐसा ही है? नहीं, कानून ऐसा नहीं होता, कानून 100% होता है। मिसाल के तौर पर अब दुनिया में जो मादियात में कवानीन है वो देख लेते हैं, मादियात के कवानीन देख लेते हैं। मादियात का कानून क्या है? अगर आप पानी को नॉर्मल प्रेशर के ऊपर गर्म करना शुरू करेंगे तो 100 दर्जे पे पहुंचकर ये उबलेगा। अच्छा, चीन में उबलेगा या पाकिस्तान में उबलेगा? इत्तेफाक से 100 हो गया तब उबलेगा या इरादतन 100 हो तब उबलेगा? आप इरादा करो या ना करो फिर भी उबलेगा। आपने एक जगह आग लगाई हुई थी, बराबर में पानी रखा हुआ था, आपको पता ही नहीं कि पानी रखा हुआ, फिर भी उबलेगा, आप इरादा करो या ना करो। इसको हम कहते हैं ये कानून फितरी है, ये तबीयत का कानून है, इसमें कोई तोड़ फोड़ नहीं होती, इसमें इस्तिस्ना नहीं होते, शराइत पूरी हो जाए कानून 100% है। ये किताब कवानीन दे रही है, इस किताब में कवानीन है। आप यकीन फरमाइए अगर हम इसके कवानीन समझना शुरू कर दें तो क्या किसी के पास ताकत होगी जो हमारे और आपके पास होगी? हमें कवानीन नहीं पता। अब एक और बात अर्ज करता चलो, चलिए अल कलाम या जुरुल कलाम अरबी में कहते हैं कि कलाम कलाम से कलाम निकलता है, वो ये है, ये जो कवानीन होते हैं इन कवानीन में भी कुछ हाकिम होते हैं कुछ महकूम होते हैं।
दुनिया में क्या होता है, मिसाल के तौर पर आप साहब गए, आप एक इलाके के अंदर गए, वहां पे आपने कमिश्नर साहब से एक चीज लिखवा ली, कमिश्नर ने लिख के दे दी, वो पता चला ऊपर से किसी ने मिनिस्टर से लिखवा लिया। अब वो कमिश्नर का भी हुक्म था, लेकिन जब मिनिस्टर का हुक्म आता है तो वो कमिश्नर साहब जो है वो पीछे रह जाते हैं, मिनिस्टर साहब का हुक्म जो है वो आगे चल जाता है। दुनिया में कुछ कवानीन है मादी कवानीन है, कुछ कवानीन है मानवी कवानीन है। कौन से हाकिम है? मानवी हाकिम है। मादी कवानीन पसे पोस चले जाएंगे जब मानवी कानून बीच में आएगा। मादी कवानीन कह रहे हैं कि इसको इसको पैसा मिलना चाहिए, 100% मिलना चाहिए, मेहनत भी कर रहा है, बिजनेस भी कर रहा है, सब कुछ कर रहा है। एक मानवी कानून बीच में आ गया, वो कह रहा है नहीं मिलना चाहिए, बस अब ये कुछ भी करता रहे नहीं मिलेगा। अगर वो मानवीय कानून ना हो इसको मिल जाएगा। और बात चीजें बहुत अजीब हुई है जिंदगी के अंदर, वाकई बहुत अजीब हुई। एक उस्ताद थे अयतुल्लाह मिश्किनी, अयतुल्लाह मिश्किनी ने एक वाक्य दरस अखलाक में सुनाया था। कह रहे एक तालिबे इल्म था, उस तालिबे इल्म ने आकर किसी से पूछा इल्म अखलाक के किसी उस्ताद से कि अगर मैं अल्लाह से दुआ करूँ कि मुझे मर्सिडीज बेंज दे तो गलत है क्या? उन्होंने कहा गलत तो नहीं है, लेकिन क्या तुम दीवाने हो? तालिबे इल्म को मर्सिडीज बेंज मांगनी चाहिए अल्लाह से? तालिबे इल्म को चाहिए अल्लाह से इल्म मांगे, तक्वा मांगे, परहेजगारी मांगे, तुम क्या मर्सिडीज बेंज मांगने के चक्कर में? कहने लगा अच्छा अगर मैं मांगू तो हराम है क्या? कहा नहीं हराम तो नहीं है। कहने लगा बस फिर मैं मांग लूंगा। साहब वो चला गया, हर दुआ कुमार में मर्सिडीज बेंज मांग रहा है, हर दुआ नदवे के बाद मर्सिडीज बेंज चाहिए, जो नमाज पढ़ रहा है मर्सिडीज बेंज चाहिए। अरे भाई अजीब मुश्किल। और वो असातिज़ा ने मना किया कि बेवकूफ़ी मत दिखाओ, कोई ढंगी चीज़ मांग लो। क्या उनका नहीं मुझे यही चाहिए। बाहर कुछ अरसे के बाद वो हो गया, वो एक पोस्ट के ऊपर लगे, उस पोस्ट के अंदर उनको मर्सिडीज बेंज मिल गई। सिर्फ एक मुश्किल हुई, इस वाहन जाते हुए रास्ते में हादसा हुआ, पूरी फैमिली के साथ मर गए। अच्छा मुमकिन है बच भी जाते, मुमकिन है बच जाते, लेकिन मैं आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूँ जब मानवीय कानून बीच में आता है तो दुनिया के सारे मादी कानून धरे के धरे रह जाते, वो मानवीय कानून बीच में आ जाए। अच्छा ये किताब मादी कानून नहीं बता रही, इस किताब में मानवीय कानून है। इसका मतलब है अगर कोई इस किताब को समझ ले और इसके कानून पर अमल करना शुरू कर दे तो नहीं मालूम ताकत कहां पहुंचेगी, खुदा जानता है कहां पहुंचेगा। अब हमारे साथ एक अजीब मुश्किल है, हमारे पास सुनहरी तरीन उसूल है, कीमत नहीं है इसकी, कीमत नहीं है, कदर नहीं है, बिल्कुल कदर नहीं है। इतनी भी कदर नहीं है जितना एक यूनिवर्सिटी की मास्टर्स की डिग्री की होती है, ना उस लगा था, इतनी भी कदर नहीं बदल, पता नहीं क्या हो गया। इस वजह से हम लोग इन मुसीबतों में फंसे हुए, बाहर नहीं निकल पा रहे। अच्छा अब मिसाल के तौर पर इसमें क्या क्या पता चल, इस किताब में लिखा हुआ है कि अगर दिलों की दूरियां खत्म करनी है तो क्या करना है, इसमें लिखा हुआ है, इसमें लिखा हुआ है अगर कोई दुनिया में कौम मादी तरक्की चाहती है उसे क्या करना चाहिए। किताब में लिखा हुआ, इस किताब में लिखा हुआ है अगर तुम्हें अल्लाह की तरफ से दौलत चाहिए तो तुम्हें क्या करना चाहिए, सब लिखा हुआ। सही, अब आपके सामने सिर्फ एक रुकावट है, आप इसको समझ लें, अमल करें, सब कुछ सही हो जाएगा। अच्छा अब जवाब में कोई और मुमकिन नहीं कहे, भाई अगर ऐसा ही आसान है तो लोग बता क्यों नहीं देते, अगर ऐसा ही आसान है तो लोग बता क्यों नहीं देते और लोग अमल क्यों नहीं कर लेते। तो मैं सिर्फ एक बात पूछूंगा, जितने पे अब तक पता चला है अमल किया, जितने पे अब तक पता चला अमल कर लिया, आगे कोई क्यों बताया? क्या हमने कानून नहीं दोहराया था कुरान करीम का, इन शकर तुम लज़ीदन्नहु, अल्लाह ने कहा अगर शुक्र बजा लाओगे तो इजाफा करूंगा। हमने कुरान करीम की चीजें सुनी, आज तक अमल नहीं किया, तो आप खुदा ने क्या किया है, इल्म कुरान हमसे छीन लिया है। क्योंकि आगे था कि इन कफर तुम इन आदा भी न शदीद, अगर कुफरान नियमत करोगे मेरा आदाब शदीद, इल्म कुरान हमारे हाथ से निकल गया। अब कुरान करीम हमारे दरमियान है खूबसूरत जल्दों में, लेकिन कुरान का इल्म हमारे दरमियान नहीं, ये कुफरान नेमत व एहसान मुहतरम। और इसी कुफरान नेमत में गैबत इमाम भी शामिल है।
वो जो गैबत इमाम है वो भी कुफरान इमामत का नतीजा है। इमामत का शुक्र बजा नहीं लाया, इमामत की कदर नहीं की। नाम लेने वाले हैं, सुनने वाले नहीं। वो मशहूर मारूफ है ना, मैं चंद आयत पढ़ने का इरादा कर रहा हूँ और वो कलाम से कलाम निकले चला जा रहा है। मशहूर मारूफ है वो, एक आदमी किसी से पूछता है कि मोमिन और मुसलमान में फर्क क्या है, तो वो कहता है कि भाई मोमिन और मुसलमान कोई कुछ बताता है कोई कुछ बताता है, कहता है इससे बात सही नहीं बन रही। तो वो किसी इलाके में गया, वहाँ किसी ने बताया कि यहाँ पे होशियार आदमी रहता है, सियाना जिसको कहते हैं। तो सियाने के पास गया, उससे पूछा कि भाई मोमिन और मुसलमान में फर्क क्या है, तो वो हंसा और उसने कहा कि मोमिन और मुसलमान में फर्क यह है कि मुसलमान अल्लाह को मानता है, मोमिन अल्लाह की मानता है। मुसलमान अल्लाह को मानता है, मोमिन अल्लाह की मानता है। हम सब अली को मानते हैं, अली की नहीं मानते। हमारे साथ मुश्किल के नाम पर दुरूद भेजें मोहम्मद वाले। अगर कोई ऐसा हो जिसकी उर्दू थोड़ी सी भी कमजोर हो तो वो मुश्किल में फंस जाएगा कि इन दोनों में फर्क क्या होगा। लेकिन माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ सारे वो हैं जिन्होंने इस बात को समझ दिया है। अलबत्ता ये ज़बान का मसला था और कुछ नहीं, जो कुरान मुताल की इताअत करे, अहले बैत अतहार अलैहिस्सलाम के हुक्म की पैरवी करे, वो मोमिन है। सिर्फ मानता है तो वो तो, अभी मैंने कल आपके सामने कुरान करीम की आयत पढ़ी थी, ये लोग कहते हैं हम ईमान लाए, जब ऐसा नहीं होगा कि हम तुम्हें छोड़ देंगे। बस हम वापस आते हैं कुरान करीम की आयत पर, अहले बैत अतहार अलैहिस्सलाम की अजमत के सामने दुरूद भेजें मोहम्मद वाले। ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون। अल्लाह ने इरशाद फरमाता है और हुक्म किया हमने इंसान को कि माँ बाप के साथ भलाई करे, और अगर वो तुझे मजबूर करें, मुख्तलिफ तरीके किए जा सकते हैं, और अगर तुझसे झगड़ा करें कहीं भी ये भी किया जाएगा, अगर वो तुझे ये कहें कि तू शिर्क करे मेरे लिए तो फिर जिसका इल्म ना हो उस पर अमल नहीं करना। फरमाया फला तो ते हुमा इलैय मर्जुकुम, तुम सबने मेरी तरफ पलट के आना है, फअनबिउकुम बिमा कुंतुम तअमलून, तो जो कुछ तुम कर रहे थे मैं तुम्हें उसकी खबर दूंगा। दो आयत करीमा में अल्लाह ताला ने वालिदैन के हवाले से हुक्म बयान किया, फरमाया तुम्हें वसीयत करते हैं, शिद्दत की नसीहत को हम वसीयत कह सकते हैं, किसी नसीहत को शिद्दत से किया जाए तो उसको हम वसीयत कह सकते हैं। वैसे तो इंसानों के अंदर वसीयत मरने पे होती है, लेकिन वसीयत को इस तरह से इस्तेमाल किया जा सकता है। तो खुदा तआला फरमाता है हम तुम्हें वसीयत करते हैं, यानी शिद्दत की नसीहत करते हैं कि तुम अपने वादे का ख्याल करो। उसके बाद फकत एक इस्तेसना दिया, वो ये कि अगर वो तुमसे कुछ तुम्हें किसी ऐसी बात पर मजबूर करें जिसमें हमारे लिए शिर्क हो अलैहिस्सलाम, फिर तुम उनकी पैरवी मत करना। बस अगर वालदैन को ऐसी बात कहें जिसमें दीन के खिलाफ कोई चीज होगी तो फिर नहीं करना। इसमें इसकी शान नज़ूल में एक रिवायत बयान करते हैं, कहते हैं कुछ लोग मुसलमान हुए मक्का से मदीने आ गए, जब वो मदीने आए तो वहां पर उनके माँ बाप नहीं आए, वो मक्का में ही रहे, वो मुशरिक थे। तो किसी की माँ ने ये अहद किया कि मैं खाना नहीं खाऊंगी जब तक मेरा बेटा वापस नहीं आएगा, तो अब ये बंदा खुदा जो यहाँ मदीने आ गया था ये फंस गया था, गोया ये अल्लाह के रसूल के पास गया हो शायद, इसने पूछा हो कि अल्लाह के रसूल अब मैं क्या करूं, मेरी माँ मर जाएगी। अल्लाह ने आए करीम नाज़िल फरमाई, फरमाया कि नहीं यहाँ इताअत नहीं करना, तुम्हें इताअत का हक नहीं है, तुम्हें इताअत करनी अल्लाह की इताअत करनी, और अगर वो तुम्हें मजबूर करे कि तुम दीन पे दीन से वापस जाओ यहाँ पे, तुम उसकी इताअत मत करना। और बहुत मशहूर एक कौल मौला अमीन मोमिनी का, फरमाते हैं कि अल्लाह की इताअत में किसी मखलूक की इताअत कबूल नहीं, अल्लाह की इताअत में किसी मखलूक की इताअत कबूल नहीं है। मसलन अल्लाह कह रहा है पर्दा करो, शौहर कह रहा नहीं पर्दा नहीं करो, किसकी इताअत करेगा? अल्लाह की इताअत करेगा। मसलन क्या कोई औरत इस उज़्र पे कि मेरा शौहर मुझसे कहता है बेपर्दगी करो, लिहाजा मैं बेपर्दगी करूंगी,
इस उज़्र को कबूल किया जा सकता है। कराची में एक बंदा खुदा मुझे मिला, बहुत अच्छा आदमी, दिल का बहुत अच्छा, अमल में भी बहुत अच्छा, कभी हराम की तरफ आँख उठा के नहीं देखता, नमाज शब पढ़ता है, शहीद से जातियाँ पढ़ते हैं, नहजु बलागा रोजाना पढ़ता है। मैंने उससे कहा बंदे खुदा दाढ़ी क्यों नहीं रखते, क्या मेरी बीवी को पसंद नहीं। मैंने कहा भाई तो फिर तुम कुरान करीम क्यों पढ़ते हो, तुम कुरान इसीलिए पढ़ रहे थे ना कि अल्लाह का हुक्म पता चलेगा तो अमल कर लूंगा, अब एक बीवी के मामले में अजीब है इंसान। अपनी बात है, मैं जब दर्द दे रहा होता हूँ तो दोस्ती के साथ दर्द देता हूँ, मुझे अच्छा नहीं लगता कि लोगों के चेहरे खींचे खींचे। एक और काम ये करता हूँ कि जो दिल में आती है कह देता हूँ। अभी मेरे साथ मुश्किल हो रही थी, मुझे नजदीक के आने की आदत नहीं थी, कुछ दिन पहले मेरा नंबर चेंज हुआ, मुझे बार बार नजदीक के लिए उतारना पड़ रहा है, इससे मैं डिस्टर्ब हो रहा हूँ, आप लोग परेशान नहीं होंगे, मेरी नई नई आदत है। दुरूद भेजे मोहम्मद اور جو لوگ ایمان لائے اور عمل صالح کیا ان کو ہم صالحین میں داخل کر دیں گے۔ اچھا اب قرآن کریم میں ایک عجیب بات ہے، شروع میں کہا کہ جو ایمان لائیں اور کہیں کہ ہمیں چھوڑ دیں تو ہم نہیں چھوڑیں گے، ہم امتحان لیں گے۔ صحیح، پورے قرآن کریم کے اندر جہاں کہیں آمنو ہے اگلا لفظ کیا ہے؟ وہ عمل الصالح۔ اس کا مطلب ہے قرآن کریم میں یہ تصور قبول ہی نہیں ہے کہ کوئی ایمان رکھے اور عمل نہ کرے، یہ تصور قبول ہی نہیں ہے۔ کسی بھی شک میں آ کر اگر کوئی کہے یہ میرے دل کا ایمان ہے عمل میں نہیں آتا، قابل قبول نہیں ہے، قرآن کے خلاف ہے۔ قرآن کریم نے کہا جس کا جتنا ایمان ہوگا اتنا ہی اس کا عمل صالح ہوگا، بس اگر خدا نہ کرے کسی کے اندر دیکھتا ہوں یہ غیر عمل صالح انجام دے رہا ہے، اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے اس کے ایمان میں کمی ہے۔ اگر ایمان 100% ہوتا عمل صالح 100% ہوتا، اگر ایمان 50% ہے عمل صالح 50% ہے، بس اگر کوئی یہ کہے میں کسی بھی مجبوری کے تحت عمل صالح میں کم ہوں لیکن ایمان میں 100% ہوں، قرآن کی اصطلاح میں قابل قبول نہیں ہے، ایمان عمل صالح کے ساتھ ہے۔ والذین آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحین، جو لوگ ایمان لائے عمل صالح کریں گے ہم ان کو یقیناً صالحین میں داخل کر دیں گے۔ صالحین کوئی گروہ ہے، صالحین کوئی مرتبہ ہے جس میں خدا داخل کر دے گا۔ اچھا یہ اصطلاحات ہم نے پڑھ لی ہیں، ہمیں پتہ نہیں ان کا مطلب کیا ہے، صالحین میں داخل کرے گا کیا مطلب؟ بس ہم کسی کو کہتے ہیں ہم تمہیں کلاس 10th میں بھیج دیں گے تو ہمیں پتہ ہوتا ہے کلاس 10th میں کیا ہوتا ہے، میٹرک میں کیا ہوتا ہے۔ ہم کسی سے کہیں یہاں سے نکلو تو ہم تمہیں ماسٹرز کی کلاسیں بھیج دیں گے، ہمیں پتہ ہے ماسٹرز کیا ہے، یہ نہیں پتہ یہ کیا ہے۔ ہم تمہیں صالحین میں داخل کر دیں گے، یہ نہیں معلوم صالحین کیا ہے۔ اچھا یہ کیسے پتہ چلتی ہیں باتیں؟ جب قرآن کی کسی اور آئے کریمہ میں صالحین کا تذکرہ ہو اس سے پتہ چلے گا صالحین کس اسٹیٹس کا نام ہے۔ قرآن کریم کے بعض ٹکڑے دوسرے ٹکڑوں کی تفسیر کرتے ہیں، قرآن کریم کے بعض اجزاء دوسرے اجزاء کی تفسیر کرتے ہیں۔ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ فَإِذَا أُوذِيَ فِي اللَّهِ جَعَلَ فِتْنَةَ النَّاسِ كَعَذَابِ اللَّهِ۔ بات وہیں پر ہے قرآن کریم میں، ایمان اور عمل صالح کے فرق کے اوپر۔ پہلی آیہ کریمہ سے خدا نے شروع کیا، دوسری آیہ کریمہ سے فرمایا کسی نے کہا ایمان لایا اور ہم چھوڑ دیں گے، ایسا نہیں ہوگا، ہم اسے آزمائیں گے۔ اب یہاں پر فرمایا لوگوں میں سے کچھ لوگ ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ پہ ایمان لائے اور جب اللہ کی راہ میں اذیت آتی ہے، کوئی مشکل آتی ہے تو وہ لوگوں کے امتحان کو عذاب سمجھنے لگتے ہیں۔ یعنی انہوں نے کہا ہم ایمان لائے، جیسے ہی کہا ایمان لائے اللہ نے تو پہلی وعدہ کیا میں امتحان لوں گا، جیسے ہی خدا امتحان لینے لگتا ہے کہتے ہیں یہ عذاب خدا ہے، اپنے دین سے پھر جاتے ہیں، اپنے دین سے پھر جاتے ہیں۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ ایمان کے تقاضوں میں سے ایک تقاضا ہے کہ آپ کو استقامت دکھانی پڑے گی۔ ایمان پس ایمان کی کیا کیا تقاضے بنے؟ نمبر ایک، ایمان کا تقاضا ہے عمل صالح ہونا چاہیے،
अगर अमल सोले नहीं हुआ इसका मतलब है यहाँ ईमान नहीं है। ईमान का दूसरा तकाजा क्या है? ईमान का दूसरा तकाजा ये कि इम्तिहान होगा। दो तकाजे हो गए, इन्हीं आयात से हम निकाल रहे हैं सब कुछ। और ईमान का तीसरा तकाजा क्या है कि इस्तकामत दिखाया गया। अगर इस्तकामत ना दिखाए इसका मतलब ये कि ये ईमान नहीं है, ये सिर्फ हर्फ है। इस्तकामत का दूसरा अल्फाज आप स्टैंड करें, स्टैंड करें, मुकाबला करें, जो मुश्किल आई है उसके सामने खड़े हो जाए, उस मुश्किल के सामने अपने दीन को जाया ना होने दें। मैं बाज़ोकत इस मामले में बहुत डरता हूँ कि हम लोग अपनी जिंदगी में कुछ चीजों के आदि हो जाते हैं। जब आदत बहुत ज्यादा बढ़ जाती है तो किसी इम्तिहान में उसके बगैर जिंदगी नहीं गुजार सकते। हमेशा अपने आप को जांचते रहिएगा, किसी चीज की आदत ना पड़ जाए आपको। ये लोग जो मक्का से हिजरत करके मदीना आए थे, इन लोगों के सामने चैलेंजेस में से एक चैलेंज ये था कि मदीना शहर, मक्का शहर था और मदीना छोटा सा एक बस्ती समझने, गांव समझने, इलाका समझने। वो मदीना शहर था, उसकी शहर किसी फैसिलिटीज थी, उसकी शहर किसी रफ्तो आमद थी। अब ये जो मदीने आए थे यहाँ तो कुछ भी नहीं। ये भी मुश्किल में से एक मुश्किल है इंसान। मसलन इंसानों की मुश्किल में से एक मुश्किल ये गर्मी सह सकता है नहीं सह सकता। मसला मैं और आप क्या कह रहे हैं, मेरे पास चंद मिनट हैं, चंद आयतें और पढ़नी है, लेकिन मैं जुमला कहता चलूँ। मैं और आप क्या कह रहे हैं, जब इमाम आएंगे तो मैं मिडिल ईस्ट की सख्त तरीन गर्मी सहते हुए, सहराओं के अंदर मिट्टी झेलते हुए इमाम का साथ दूंगा। कभी 10% पे भी टेस्ट किया था आपको तो कर क्यों नहीं लेते? कभी 10% पे भी टेस्ट करके देखे। आप कह रहे हैं मैं मिडिल ईस्ट के सहरा में इमाम का साथ दूंगा, शदीद गर्मी में उनके साथ चलूंगा। एक दफा गर्मी में करबला जाएं, वहां की गर्मी सहें और ना कहें अपने आप से कि गर्मी लग रही है, तब पता चलेगा कि आप मैं और आप इमाम के लश्कर में जाएंगे या नहीं जाएंगे। वरना तो हम इमाम के लश्कर में भी खड़े होकर नाउज़ुबिल्लाह यही कहते रहेंगे कि मौला आपके इलाके में गर्मी बहुत है, हमारे डेनमार्क में तो ऐसा नहीं है। मुश्किल हो जाएगी। अपने आपको आजमाए, अपने आप कहीं ना कहीं आजमाए। लोगों में से कुछ लोग हैं जो कहते हैं हम ईमान लाए जब अल्लाह की तरफ से अजियत होती है, आजमाइश होती है, तो ये इसको अजाब समझने लगते हैं। और ये लोग ऐसे हैं जब अल्लाह की तरफ से नुसरत आती है तो कहते हैं हम तो तुम्हारे साथ थे। जब अल्लाह की तरफ से मुश्किल आती है तो कहते हैं ये अजाब खुदा है, तुम लोग झेलो। और जब खुदा की तरफ से नुसरत आती है तो कहते हैं हम तो साथ थे। मैं आज करूँ आपकी खिदमत में माजद के साथ, बुरा नहीं मानने। जब हिजबुल्ला जीतती है तो हम कहते हैं हम भी हिजबुल्ला के साथ हैं। और जब ईरान पे सैंक्शन लगता है तो हम कहते हैं ईरानी है वो खुद झेले। हम कहाँ हैं, किसके साथ हैं? जो जीते हम उसके साथ हैं और जो मुसीबत में पड़े वो खुद झेले। ये तो कुरान ने नहीं सिखाया। कुरान ने फरमाता नहीं तुम आपका साथ दो, चाहे वो जीते चाहे वो मुश्किल में पड़े। मैं सोचता था अभी चंद साल पहले जब हिजबुल्ला ने इतना बड़ा कारनामा किया, अगर ये सब शहीद हो जाते तो हम लोग साथ देते। हम लोग कहते किसने कहा था इसराइल की सिपाही पकड़ के रखेंगे, जब करेंगे तो यही होगा। हम लोग शहीद होने वालों को साथ नहीं देते, हम लोग जीतने वालों का साथ देते, जबकि हमें करबला कुछ और सिखा रही थी। करबला ये सिखाती है जीतने वालों को मत देखो, हक पे चलने वालों को देखो, चाहे शहीद हो जाए चाहे लाशें बहाल हो, हक पे चलने वाले को। शहीद शोहदा के नाम पर दुरूद भेजें। और अगर तुम्हारे रब की तरफ से नुसरत आती है तो ये लोग ये कहते हैं कि हम तो तुम्हारे साथ थे। अब फरमाता है क्या खुदा तमाम जहान के दिलों में छुपे हुए राजों को नहीं जानता कि तुम किसके साथ थे? खुदा तो जानता है कि अगर नुसरत ना आती, मुश्किल आती तो दूसरे लोग भाग जाते। अब कह रहे हैं कि हम साथ थे, और अगर वाकई साथ थे तो फिर खुदा आगे जाके पूछता है कि तब बताओ तुमने कितनी कुर्बानी दी।
अजीब अजीब अजीम शान खुतबा है शहीद शहदा का जो उन्होंने मैदान मीना में दिया 58 हिजरा में। शहीद शहदा ने वाकई कर्बला से 2 साल पहले मैदान मीना में खुतबा दिया, उसको खुतबा मीना कहते हैं। उस खुतबा मीना के अंदर अजीब काम किया, उस खुतबे को कभी भी मौका मिला मैं अपनी खिदमत में अर्ज करूंगा कि टाइम बिल्कुल खत्म, सिर्फ उसका एक जुमला अर्ज करना। एक मौका पर आकर शहीद शहदा को यूं खिताब फरमाते हैं, फरमाते हैं ये बताओ दीन के नाम पर किस कबीले से लड़े हो, कितना माल लगाया है। अजीब जुमला है, आफाकी जुमले है, वही पूरा खुतबा आफाकी है। फरमाया ये बताओ दीन के नाम पर किस कबीले से लड़े हो, कितना माल लगाया है। बात करते हो सिर्फ दीन के नाम पर बोलना आता है, सिर्फ किस कबीले से लड़े हो, कहां तुम अपने जान खतरे में डाली है। हम तो उल्टा कर रहे हैं, हम तो जैसे ही देखते हैं पाकिस्तान में हालात खराब है हम भाग देते हैं, अपने मोर्चे खुद खाली करके आते हैं। सही है, आप कहेंगे लोग ये तो हमें वापस भेजने के आते नहीं, वापस भेजने के नहीं आए हम, सर ये कह रहा हूं ये सोच रहे कि हम अगर अपने मोर्चे खाली कर रहे हैं तो ये इंसाफ है क्या, इसको सोचिएगा। कभी मौका मिला, जरूरी नहीं कि सब कुछ आज ही सोच रहे, परेशान हो जाएंगे वरना, लेकिन सोचिएगा सर बार कोई पता बहुत ज्यादा नहीं सोचेंगे। فرمایا خدا نے کہ لَيَقُولُنَّ إِنَّا كُنَّا مَعَكُمْ أَوَلَيْسَ اللَّهُ بِعَالَمٍ بِمَا فِي صُدُورِ الْعَالَمِينَ، کیا خدا نہیں جانتا کہ جو عالموں کے دلوں میں چھپا ہوا ہے۔ وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ، اور خدا یقیناً جان لے گا ان لوگوں کو جو ایماندار ہیں اور یقیناً جان لگے گا ان لوگوں کو جو منافق ہیں۔ عجیب ہے، خدا نے اس آیت کریمہ کے اندر कहा खुदा मोमिनों को भी जान लेगा और मुनाफिकों को भी जान लेगा। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है खुदा ने मोमिन के मुकाबले में मुसलमान नहीं रखा है। कहा दो कैटेगरीज हैं, या मोमिन है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है न्यूट्रलिज्म की इजाजत नहीं है, मैं न्यूट्रल हूं ये इजाजत नहीं। फौरन खुदा पूछता है तुम किस कैंप में, तुम किस कैंप में हो। अच्छा मैं कहूंगा मैं खुदा है मैं तेरे साथ हूं, लफ्ज से लफ्ज को पहले कह रहे मैं कबूल नहीं करता, अमन चाहता हूं। इसका मतलब है दो कैटेगरीज हैं दुनिया के अंदर, कुछ वो लोग हैं जो अपने अमल अपनी जान अपनी माल सबके साथ दीन के साथ हैं, और कुछ लोग हैं जो ऐसे नहीं है, जो ऐसे हो कि अपने जान अपने माल अपने अमल सबके साथ दीन के साथ हों, वो मोमिन है और बाकी को खुदा खुदा फरमाता ही मुनाफिक होगा। बहुत सख्त हो गई आयत करीमा, अगर 3 कैटेगरीज होती ना मोमिन मुस्लिम मुनाफिक तो हर आदमी कहता चलो कोई बात नहीं मोमिन नहीं हुए तो मुस्लिम तो हो ही जाएंगे ना। नहीं, खुदा तआला फरमाता है यकीनन खुदा जान देगा, कोई शक ना करे। मैं इसीलिए कुरान करीम हाथ में लेके पढ़ता हूँ ताकि कोई शक ना करे कि मौलाना साहब अपनी तरफ से सख्त किए चले जा रहे हैं, ये मैं सख्त नहीं कर रहा, कुरान करीम ने लिखा है वलयअअमनल्लाहु लदीना आमनु वलयअअमनल मुनाफिकीन, और खुदा यकीनन जान लेगा उन लोगों को जो ईमान लाए और उन लोगों को कि जो मुनाफिक है। وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء، और वो लोग जो कुफ्र इख्तियार किए हुए हैं वो ईमान लाने वालों से कहते हैं तुम हमारे रास्ते पर चलो हम तुम्हारी गलतियों को थाम लेंगे। यानी वो कहते हैं तुम मत सोचो, मैं जो कह रहा हूं तुम कर लो, जो भी होगा वो मैं देख लूंगा। मैं कभी कभी मजाक में कहता हूँ यकीन फरमाइए हम लोग बाज औकात मीडिया के ऊपर ऐसे ही ईमान लेते हैं जैसे हमें अल्लाह की किताब पे ईमान लाना चाहिए। जो कहता है मान लेते हैं, जो कहता है मान लेते हैं। अच्छा उसके बाद वो मीडिया कहता है तुम करो तो हम कहते हैं हाँ भाई ठीक है उसने कहा था ना मैंने कर दिया, तो क्या बोले कुरान करीम फरमाना है वो लोग ये कहते हैं कि तुम करो हम तुम्हारी गलतियों को थाम लेंगे, फिर आगे फरमाता है कोई किसी की गलती को नहीं थाम सकता। फरमाया जो लोग कुफ्र इख्तियार करते हैं वो उन लोगों से जो ईमानदार कहते हैं कि तुम हमारे रास्ते पर चलो हम तुम्हारी तमाम गलतियों को ले लेंगे। और वो उनके कोई गुनाह नहीं उठा पाएंगे, ये झूठ बोल रहे हैं गुनाह को उठा लेंगे। हर एक ने अपनी गलती को खुद से उठाना है, दूसरा कोई नहीं उठाएगा गलती को।
وَلْيَحْمِلُنَّ أَثْقَالَهُمْ وَأَثْقَالًا مَعَ أَثْقَالِهِمْ, اور یہ لوگ جو کہہ رہے ہیں ہم اپنی غلطیوں کو اٹھائیں گے, یہ اپنی غلطیوں کو بھی اٹھائیں گے اور دوسروں کی غلطیوں کو بھی اٹھائیں گے, لیکن تم پھر بھی بری الذمہ نہیں ہوں گے. یعنی ایک آدمی جو غلط کام کرے گا وہ دوسروں کی غلطیوں کا جرم بھی اٹھائے گا, اپنی غلطی کا جرم بھی اٹھائے گا, لیکن اس کے باوجود جو غلطی کر رہا ہوگا وہ بری الذمہ نہیں ہوں گے, وہ اپنی جگہ خود سزا اٹھائے گا. نیکی میں بھی ایسا ہی ہے, اگر ایک آدمی اچھی سنت ڈالتا ہے, اچھا کام کرتا ہے تو وہ اپنا ثواب بھی لیتا ہے, جس نے کیا اس کا ثواب بھی لیتا ہے, لیکن جس نے کیا تھا اس کا ثواب بھی کم نہیں ہوتا. برائی میں بھی ایسے ہی ہے, بہت ہوشیار ہونا چاہیے انسان جسی برائی کے کام کو شروع نہ کرے. خدا نے فرماتا ہے کہ وَلَيُسْأَلُنَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَمَّا كَانُوا يَفْتَرُونَ, اور خدا نے متعلق یقیناً پوچھے گا قیامت کے دن ان لوگوں سے ان افترا کے بارے میں. افترا کسے کہتے ہیں؟ الزام لگانے کے بارے میں. الزام لگانا, بہتان لگانا, خدا کے نام پہ الزام لگاتے رہتے ہیں. خدا نے فرماتا ہے قیامت کے دن سب سوال ہوگا, سب سوال ہوگا. بس عزیزان محترم, آج کی آپ کی اس گفتگو کو اختتام پذیر کرتے ہوئے جو مین پوائنٹس ہوئے وہ کیا ہوئے؟ وہ یہ کہ قرآن کریم پر عمل چاہیے. الذین آمنوا وعملوا الصالحات, والذین آمنوا وعملوا الصالحات, جنہوں نے ایمان, جو ایمان لائے اور عمل صالح کیا. بس آپ قرآن کریم کو مطالعہ فرمائیں گے ہر روز کم از کم 5 آیات کریمہ, اور اپنے آپ سے ایک سوال کریں گے, میں نے اس آیت کریمہ پہ عمل کیا یا نہیں کیا ہے؟ اگر عمل نہیں کیا ہے اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے. قرآن کریم سے قوانین کو ڈھونڈیے گا, اس سے آپ کی زندگی تبدیل ہو جائے گی. قوانین کو ڈھونڈیں, ان کے اوپر عمل کرنا شروع کر دیں, آپ کی زندگی تبدیل ہو جائے گی. یہ ایک بار میں نے اپنی خدمت میں عرض کی, پھر آیات کریمہ کے ذریعے مسلسل یہ ثابت ہوا کہ ایمان بغیر عمل صالح کے ممکن نہیں ہے, اور نیوٹرلزم کی اسلام کے اندر کوئی گنجائش نہیں ہے. یا ایمان لائے گا یا منافقین کی فہرست میں چلا جائے گا, یہ قرآن کریم ثابت ہوا. آخر میں ایک آپ کی خدمت میں ایک پوائنٹ کہ اگر کوئی چاہتا ہے اپنی زندگی میں نتائج حاصل کرے, نماز و فیلہ ضرور پڑھے. نماز و فیلہ مغرب اور عشاء کے درمیان 5 منٹ کی یہ نماز ہے, لیکن سمجھ لیجئے گولڈ مائن ہے پورا, یہ پوری سونے کی کان ہے, کہ آپ اس سے جتنا حاصل کرتے چلے جائیں گے آپ کی دنیا اور آخرت کی پتہ نہیں کیا کچھ ہے اس کے اندر. ہمارے ساتھ عجیب مشکل یہ ہے کہ ہم اپنی مانوی صحت سے چند قدم پر کھڑے ہیں, اور ہم یہ نہیں کر رہے کہ وہ چند قدم اٹھا کے آگے بڑھ جائیں. قرآن کریم سے فاصلے پر, عبادات سے فاصلے پر. یہ ماہ مبارک رمضان ہے, اس میں مسلسل جد و جہد کریں گے تو بہتری ضرور آئے گی. تو آپ نے آج وعدہ کیا کہ انشاءاللہ آپ 5 آیت کریمہ پڑھیں گے, اور میں نے مشورتاً آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ کل خدا تعالیٰ انشاءاللہ اگر آپ سے کوئی کرے گا تو اس کی جزا مجھے دے گا, وہ نماز و فیلہ ہے, کہ آپ نماز و فیلہ کے اوپر ضرور توجہ دیجیے گا. اس سے دنیا اور آخرت میں پتہ نہیں کیا کچھ حاصل کیا جا سکتا ہے. البتہ نماز و فیلہ کا اثر ایسا نہ ہو کہ ابھی آپ نماز و فیلہ پڑھیں اور ایک دعا مانگیں اور پیچھے مڑ کے دیکھیں پوری ہوئی یا نہیں ہوئی, ایسا نہیں ہوگا. اس میں آپ کو کچھ ٹائم دینا پڑے گا, آپ اس کے اوپر کچھ محنت کریں گے, اپنی عادت کو بڑھائیں گے, انشاءاللہ خدا تعالیٰ اس کے اوپر اجر و ثواب بھی دے گا اور اثرات بھی مرتب کرے گا. اہل بیت اطہار علیہ السلام کے حضور اظہار عقیدت کے لیے, ان کی برکتوں کو حاصل کرنے کے لیے, ان کے نام کے احترام میں, بالاخص وقت کے امام کے نام کے احترام میں درود بھیجیں محمد و آل محمد.